ये पेड़ बहुत ही सही लग रहा है ना बैकग्राउंड में। इट्स लुकिंग वेरी ग्रेट। पूरा कमरा खाली करना है मैं 1 साल से। सोचो कितना सामान होता है यार, उसे पैक पूक करके लेकर जाना है। वो तो कहो यार अभी तक बाहर नहीं लेकर जाना उसे घसीट घसीट के। ये लोग ना एग्जाम खत्म होने से पहले नेक्स्ट सेमेस्टर की फीस ले लेते हैं। सोचो इन लोग का हम पर कितना भरोसा है यार। यार ये वाला सीन कितना अच्छा लग रहा है यार। मतलब धूप आ भी रही है, काले बादल भी हैं। गुड। तो आज हमारे पास एक और सिर्फ पोहा ही है खाने के लिए, क्योंकि आज बस यार और कुछ होता ही नहीं, करे क्या। और अरे दाल चावल होता है यार रोज का, मुझे सिर्फ एक दाल चावल खाना पड़ता है डिनर में। सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल एक नई मॉर्निंग के साथ। तो गाइस अभी बज रहे हैं 7:16 और आज का मौसम आप देख ही सकते हो, बहुत ही अच्छा लग रहा है। क्योंकि कल रात में भी बहुत ज़्यादा हवा चल रही थी और अभी भी अच्छी खासी हवा चल रही है। और मतलब कि वेदर प्रेडिक्टमेंट में तो ये बताया था कि आज बारिश होगी, बट ऐसा कोई बारिश नहीं हुई है। और मतलब ये वाला मौसम तो यार वैसे भी बहुत अच्छा लगता है ना, कि मतलब धूल मिट्टी ना उड़े, धूप होनी चाहिए सुबह की, ऑफ कोर्स लेनी चाहिए, बट ना बगैर धूप और धूल के इतनी अच्छी हवा चल रही हो। सो इट लुक्स वेरी नाइस। मुझे तो ये येलो वाले पेड़ बहुत ही सही लगते हैं सच में। आज तो गाइस हवा भी चल रही है, सब देखते। वैसे तो नॉइस नहीं आएगी बिकॉज वी हैव समथिंग न्यू विद अस टुडे। वेलकम टू आवर चैनल। उसका भी वेलकम है यार। करो बिल्कुल करो यार, हमारी इतनी मदद कर रहा है। गाइस बहुत ही अच्छी हवा चल रही है यार, बहुत ज्यादा चल रही है, कहीं ऐसा ना हो कि इसकी आवाज भी आ रही हो। बट खैर देखते हैं यार, अब इतना तो यार चलता है ना, मतलब बाहर है कोई तो यार चलता ही है इतना। सो आज है हमारा एग्जाम वाला डे एंड बस अभी हम जाके पढ़ेंगे, है ना। मुझे पढ़ना भी है क्योंकि 9:30 से एग्जाम है एंड मेरी बिल्डिंग वही मोस्ट प्रोबेबली मैंने देखी थी 55 है। सो गाइस कल तुम डिपार्टमेंट में नहीं गए थे काम करने के लिए, जो मुझे एक्स्ट्रा में काम करना था। सो आज हम जाएंगे एंड भी वहाँ पर भी, ये पास में ही है अभी तो। सो वहाँ पर भी जाना है गाइस। और आज तो जाएंगे जो, क्योंकि हर चीज़ मेरी प्रिपेयर्ड है। एंड उसके बाद यार मेरे को लेटर ऑफ रिकमेंडेशन का भी काम करवाना है। सो वो भी आज अपने डिपार्टमेंट 55 है, वहाँ से करवा के लेंगे। 55, 56, 57। सो इतना है आज का। ऐसा कोई टू डू लिस्ट तो नहीं है बस। गाइस लेट्स बी फिट, लेट्स मेक आवर हेल्थ, लेट्स मेक आवर वेल्थ, लेट्स एंजॉय एवरीथिंग। वाओ कितना अच्छा। अरे ये फूल ही था, कमाल है। ये पेड़ बहुत ही सही लग रहा है ना बैकग्राउंड में। इट्स लुकिंग वेरी ग्रेट। और बस इतना ही था यार आज का तो। कल नाइट का भी आपको सारी चीज़ें बता ही दी थी एंड सीरीज ही चलने वाली है अभी। ऑफ कोर्स वो ख़त्म हो गई, फिर मुझे नई स्टार्ट करनी है एंड वो हम देख ही लेंगे मुझे कौन सी करनी है। और यार पता है मेरे मन में कभी कभी चलता है, बट ज़्यादा सोचना नहीं चाहिए। वी शुड हैव फेथ कि हर चीज़ अच्छी होगी। और यार ना हर चीज़ में पॉजिटिविटी ही ढूंढनी चाहिए। ऑफ कोर्स मतलब हर चीज़ में अगर हम पॉजिटिविटी और ब्लेसिंग्स ढूंढेंगे ना, तो वही चीज़ मिलेगी। अगर हम लोग प्रॉब्लम्स वगैरह या फिर कुछ अंड बंड ढूंढेंगे ना, तो फिर मतलब वैसी चीज़ वापस मिलेगी। सो गाइस लेट्स बी पॉजिटिव अबाउट एवरीथिंग, एवरीथिंग इज़ गुड। मुझे ये था ना कि 6 जून तक लाइक मेरे एग्ज़ाम्स वगैरह हो जाएंगे एंड यार मतलब बहुत बड़ी चीज़ होती है यार। मतलब पूरा कमरा खाली करना है मैं 1 साल से। सोचो कितना सामान होता है यार, उसे पैक पूक करके लेकर जाना है। वो तो कहो यार अभी तक बाहर नहीं लेकर जाना उसे घसीट घसीट के। अभी उसमें लाइक कैब वगैरह हम लोग लाइक बुला लेंगे उधर से, लाइक अभी लुधियाना ही जाना है। बट स्टिल यार सारा कुछ पैक पूक करना पड़ेगा। लेकिन मौसम अगर ऐसा रहा तो अच्छा लगेगा, और अगर मौसम धूप से भरा हुआ तपता हुआ तो यार सहना पड़ जाएगा। बट चलो यार करना तो है ही कुछ ना कुछ करके। एंड अभी तो लाइक हम हॉस्टल की बात करके आए थे, सो वो भी अभी पक्का तो नहीं हुआ है इतना, बट मोस्ट प्रोबेबली हो जाएगा बहुत जल्दी जाने से पहले।
सो ये कुछ काम थे, मुझे करके जाने हैं एंड विल मीट ऑन लाइक कब आएंगे यहाँ पर वापस। 10 अगस्त से हमारे स्टार्ट है नया लाइक क्लासेस सेमेस्टर वगैरह। अच्छा ही है भाई, पता है ये, हाँ मतलब एक मैंने मीम देखा था कि ये लोग ना एग्जाम खत्म होने से पहले नेक्स्ट सेमेस्टर की फीस ले लेते हैं। सोचो इन लोग का हम पर कितना भरोसा है यार। यार गाइस ये देखो कितने कस के पेड़ उड़ रहा है एंड धूल मिट्टी भी उड़ी रही है ऑफ कोर्स। ये थोड़ा ओपन एरिया था और धूप भी आ रही धीरे धीरे। ऐसे वाला सीन कितना अच्छा लग रहा है यार, मतलब धूप आ भी रही है, काले बादल भी हैं, गुड। और ऐसा कुछ था। गाइस वी आर बैक, वे बैक टू आवर हॉस्टल। हेलो गाइस, तो आज हमारे पास सिर्फ और सिर्फ पोहा ही है खाने के लिए, क्योंकि आज इन्होंने लाइक छोले कुलचे भी रखे थे और कुछ और टाइप का रखा था, ठेपला टाइप का, जिसमें बहुत ज़्यादा तेल होता है, तो खाने लायक ही नहीं था। तो गाइस आज तो यही है, लेट्स एंजॉय। सो हेलो गाइस, अभी बज रहे हैं रात के 11:23 और मुझे तो याद ही नहीं आ रहा मैंने कब से छोड़ा था। अरे मॉर्निंग के बाद बनाया ही नहीं यार मैंने तो व्लॉग, टाइम ही नहीं मिला मुझे। और अभी तक से हम सीरीज ही देख रहे थे। आज इतना ज़्यादा काम था ना, मतलब मेरे को एक तो मेरा खुद का काम था, वो तो मैंने कर लिया हॉस्टल से रिलेटेड, नहीं सॉरी वो लेटर ऑफ रिकमेंडेशन से रिलेटेड। उसके बाद मुझे कुछ एडो रेवोल्यूशन का बेनिफिट के लिए जाना था और उसके बाद मेरे भाई का कुछ काम था, तो उसमें मेरे को सबसे ज़्यादा टाइम लगा। फिर उसके बाद मुझे लाइक सारा काम मैंने चल चल के किया एंड यू नो ये जो भी यूनिवर्सिटी इतनी बड़ी है और लाइक मौसम तो फिर भी लाइक फ्रेंडली था, बहुत अच्छा था, तो इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, बट स्टिल चल चल के जाना पड़ा एंड लाइक ब्रेक का इतना टाइम नहीं मिल पाया। तो जैसे एग्ज़ाम वगैरह ओवर हुआ एंड आज रेन भी हो रही थी, और मैंने बोला था ना सुबह से आज बारिश होने वाली है एंड अभी तक हुई नहीं, बट उसके बाद हो गई जब हम लोग एग्ज़ाम देने गए थे। तो मतलब कीचड़ वगैरह भी था। सो वो करने के बाद काफ़ी ज़्यादा थक गए थे, सो आई ब्रॉट मतलब कुछ खाने पीने के लिए ले आए थे टक शॉप से यहाँ पर जो है, और फिर सीरीज़ देखते देखते हम सो गए एंड उसके बाद तो यार सो के पता नहीं चला कहाँ गए कब गए, और इतना मतलब लेट हो गया यार मुझे उठते उठते, डिनर भी लेट हुआ मेरा फिर उसके बाद। और लाइक ब्रेकफास्ट में भी आज कुछ ज़्यादा खाने लायक था ही नहीं, सिर्फ पोहा था खाने को। और मैंने दिखाया था, हाँ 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 मुझे याद है, सब भूल ही गया है मुझे। मतलब हाँ आज कुछ ज़्यादा था ही नहीं खाने को, और जो चीज़ें थी वो सब इतना ज़्यादा तेल था उसमें, बिल्कुल भी खाने लायक नहीं था। एंड डिनर में भी आज कुछ इतना खाने लायक नहीं था, सिर्फ सैलेड पर ही थे बस यार, और कुछ होता ही नहीं, करे क्या। और अरे दाल चावल होता है यार रोज का, मुझे सिर्फ एक दाल चावल खाना पड़ता है डिनर में। खैर यार चलो कुछ तो खाने को मिलता है, इट्स ग्रेटफुल। तो इतनी चीज़ें थी खाने को डिनर में एंड अभी तक हम सीरीज ही देख रहे हैं। यार यार पता है क्या होता है ना, शुरू में सीरीज इंटरेस्टिंग नहीं होती इतनी, नहीं शुरू कुछ कुछ होती हैं, नहीं मोस्टली होती हैं जो शुरू से बहुत इंटरेस्टिंग लग जाती हैं, बट कई बार होता है ना ऐसे कि यार शुरू में इतनी इंटरेस्टिंग नहीं होती बट फिर भी कुछ इधर उधर इंटरेस्ट आता है, तभी लाइक पर्सन ना देखना छोड़ता है नहीं उसे थोड़े वक्त के लिए। एंड अभी वाली जो लाइक मेरी सीरीज थी ना वो एंड हो रही है, तो इतना ज़्यादा इंटरेस्ट आ रहा है ना। एंड गाइस आज का एग्ज़ाम भी बहुत ही बढ़िया गया मेरा, सो इट्स अ वेरी नाइस डे। लेट्स मेट इन द मॉर्निंग, क्योंकि यार बहुत ज़्यादा लेट हो गया अभी और सारी चीज़ें मैंने सम अप भी कर दी हैं। So stay tuned. Good night. Take care. Sweet dreams.